फ्रेंड एक्टिवा BS6 का जब स्कैन किया तो उसके अंदर जो कोड डिटेक्ट हुआ देखिए P0300 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड, यानी कि जो मिस्टेक थी वो मिसफायर होता था। जो प्लग है उसके ऊपर स्पार्क जो होना चाहिए वो कम्प्लीटली नहीं हो रहा था। तो कई बार ऐसा होता है कि जब हम स्कैन करते हैं फिर भी प्रॉब्लम ढूंढने में दिक्कत होती है। तो मैं ये नया प्लग डाल के उसको चेक किया, बाद में जो कोड है उसको इरेज डन किया, ड्राइविंग करके चेक किया तो कंप्लीट हो गई गाड़ी। तो सोचा इसका शॉर्ट बना के आपको बता दूं। कई बार ऐसा हो सकता है कि आप ये स्कैनर का यूज़ नहीं भी करते तो ऐसी प्रॉब्लम होती है कि रुक रुक के चलती है। तो ये आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा प्लग। और तकरीबन जो मिसफायर होता है और रुक रुक के चलने की प्रॉब्लम होती है उसके अंदर जो फ़िल्टर होता है उसके अंदर दिक्कत हो सकती है।